तो है गाइस, तो मेरा नाम विशाल और आप देख रहे हो गाइस। आज हमने बनाई कार बनाई है गाइस। इसमें जो है तो ये इसमें 2 गेयर लगे हैं और एक बैटरी भी लगी है और एक स्विच भी लगा है गाइस। आप जैसे कि देख सकते हो, मैं इसको चला के बताता हूँ। तो आप गाइस देख सकते हो कितनी शानदार कार है हमारी। तो गाइस वीडियो का तो लाइक सब्सक्राइब और चलिए गाइस
बैटरी डिस्चार्ज करवा के